हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर जिसका नाम है द रिव्यू हब। और आज हम बात करने जा रहे हैं पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 कीबोर्ड के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। पोर्ट्रॉनिक्स का बॉक्स कुछ इस तरीके से है। मैंने इसको अमेज़ोन से ऑर्डर किया था और बॉक्स की कंडीशन बहुत अच्छी तो नहीं है। तो अंदर देखते हैं। अंदर हमको मिलता है कीबोर्ड। इसके अलावा हमको मिलती है एक डेटा केबल जो कि टाइप ए टू टाइप सी है। इसके अलावा हमको यूज़र मैनुअल मिलता है और वारंटी कार्ड मिलता है। तो इसको साइड कर देते हैं। इसके लुक की बात करें तो ये 60% फॉर्म फैक्टर वाला कीबोर्ड है। इसके अंदर हमको न्यूमेरिकल कीपैड्स अलग से नहीं मिलते हैं, बट इसके अंदर फंक्शनैलिटी की कोई कमी नहीं है। ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है और इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही मजबूत है। इसको पहली बार हाथ में पकड़ते ही पता चलता है कि ये बहुत ज़्यादा हैवी फील होता है। और मुझे नहीं पता कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स इतने ही हैवी होते हैं कि नहीं, बट ये मुझे काफ़ी हैवी फील हो रहा है। ये प्लास्टिक से बना हुआ है, बट इसकी जो प्लास्टिक यूज़ की है वो बहुत ही हाई क्वालिटी प्लास्टिक है। और इसके अंदर मैकेनिकल रेड स्विचेस यूज़ किए गए हैं। मैंने रेड स्विचेस में मंगाया था। इसके अलावा इसके अंदर 2 स्विचेस और आते हैं, ब्लू और ब्राउन। तो ये रेड वाला जो है, इसके अंदर हमको बहुत ही स्मूथ और सेटिस्फाइंग टाइपिंग एक्सपीरियंस मिलता है। तो इसीलिए मैंने रेड वाला वेरिएंट मंगाया इसका। अगर हम कीबोर्ड के पीछे की तरफ देखें तो हमको यहाँ पर एक डोंगल मिल जाता है और यहाँ पर इसको मॉडल्स और बाकी चीज़ें दिखी जाती हैं। यहाँ पर हमको बैटरी मिलती है 2500 mAh की। और इस तरफ हमको एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जिसके थ्रू हम इसको चार्ज कर सकते हैं। बात करें अगर इसकी कनेक्टिविटी की, तो ये हमको 3-in-1 कनेक्टिविटी के साथ मिलता है। ब्लूटूथ 2.4 GHz वायरलेस डोंगल के साथ और वायर्ड मोड में भी। वायर्ड मोड में इसको यूज़ करने के लिए हमको यहाँ पर इसके साथ मिलने वाली केबल को यूज़ करना है और दूसरा जो पोर्ट है वो हमको अपने पीसी या लैपटॉप में लगाना है। तो ये वायर्ड मोड में कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए कीबोर्ड को करते हैं ऑन। हमको यहाँ पीछे एक स्विच दे रखा है स्लाइडर सा टाइप का। आप इसको बस स्लाइड करेंगे तो जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे तो इसकी RGB लाइटनिंग भी ऑन हो जाएगी और साथ में ये पेयरिंग मोड में चला जाएगा। तो इस समय हम लोग को इसको ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमको टैब की जो है वो हाईलाइटेड दिखा रहा है और साथ में क्यू मीन्स यहाँ पर फर्स्ट ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्यू दिखा रहा है। हम इसको 3 अलग अलग डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे सिंबल दे रखे हैं 1, 2 एंड 3। तो अभी मैं फर्स्ट डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहता हूँ, तो मैं फंक्शन और क्यू प्रेस करूँगा। इसके साथ ही हम अपने लैपटॉप में चेक करेंगे कि, तो लैपटॉप का ब्लूटूथ करते हैं ऑन। और ऑन करते ही हमको यहाँ पर हाइड्रा 10 करके 5.0 हमको एक कीबोर्ड का वो दिखाएगा। लेट्स सी ये कनेक्ट होता है कि नहीं। जी हाँ, ये कनेक्ट हो चुका है और इसके अंदर 70% बैटरी है, तो बैटरी भी हमको यहाँ पे पता चल जाएगी। तो अब बात करते हैं इसके RGB मोड के बारे में। इसके अंदर हमको बहुत सारे RGB मोड्स मिल जाते हैं जिसको हम चेंज कर सकते हैं फंक्शन और ये की को यूज़ कर बैकस्लैश की को। तो फंक्शन प्रेस करके हमको ये वाली की बार बार प्रेस करेंगे तो हमको अलग अलग मोड्स मिलेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी RGB मोड यूज़ कर सकते हो। अगर आप किसी और डिवाइस के साथ भी कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको बस यहाँ पर फंक्शन के साथ W या E यूज़ करना है। इससे आप दूसरे किसी और डिवाइस के साथ भी पेयर कर सकते हैं इसको। रेड स्विचेस की वजह से इसकी टाइपिंग की साउंड बहुत ही स्मूथ और बहुत ही अच्छी लगती है। और इस कीबोर्ड के अंदर हमारे को एंटी घोस्टिंग जैसा फीचर मिल जाता है, जिसकी वजह से गेमिंग के समय हम एक साथ बहुत सारी कीज दबा सकते हैं बिना किसी रुकावट के। तो चलिए बात करते हैं कि ये बाकी कीबोर्ड से बेहतर क्यों है। बाकी कीबोर्ड्स के अंदर हमको मेम्ब्रेन की मिलती है जो कि कुछ समय के बाद ढीली हो जाती है,
बट पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 के अंदर हमको मैकेनिकल कीज मिलती हैं जिनकी लाइफ लाखों क्लिक्स तक है। इसके अलावा आरजीबी मोड की बात करी जाए तो बाकी कीबोर्ड्स के अंदर हमको फिक्स्ड आरजीबी मोड्स मिलते हैं, लेकिन इसके अंदर हमको 20 से भी ज्यादा आरजीबी मोड्स मिल जाते हैं जो कि हम इजीली चेंज कर सकते हैं। इसको डोंगल के थ्रू कनेक्ट करने के बाद इसकी लेटेंसी काफी ज्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से हम लोग इजीली इस कीबोर्ड के थ्रू गेमिंग कर सकते हैं। तो बात करें अगर इस कीबोर्ड के प्राइस की, तो ये कीबोर्ड हमको 2200 से 2500 के बीच में मिल जाता है, और कभी कभी सेल में इसका रेट 1900 तक भी जा सकता है। तो आप सेल का वेट कर सकते हैं, वो एक बेस्ट डील रहेगी इस कीबोर्ड के लिए।